यह दुनिया का सबसे बेरहम किलर है जो आपने नहीं देखा होगा। उसके हाथ में कुछ भी आ जाए वो उसे हथियार बना देता है। इसीलिए जब भी वो अपने मालिक से मिलने जाता है तो उसका पूरा चेकअप होता है। उसके सारे हथियार ले लिए जाते हैं, यहाँ तक कि कपड़े भी उतारवा लेते हैं। फिर उसे पजामा पहनाकर अंदर भेजा जाता है। कमरे में हर कोने में कैमरे लगे होते हैं और बाहर सिक्योरिटी से पूरा घेरा होता है। जैसे ही किलर अंदर पहुंचता है, बॉस उसे एक फोटो देता है, उसका अगला टारगेट। लेकिन बॉस को नहीं पता कि फोटो में जो बंदा है उसने पहले ही किलर को ज्यादा पैसे दे दिए हैं। किलर फोटो को आराम से मोड़ता है और कुछ ही सेकंड में वो बन जाती है खतरनाक ब्लेड। वो इतना तेज है कि कैमरा भी कुछ नहीं पकड़ पाता। काम खत्म होते